ये जो पौधा मैं आपको बताऊंगा ये सिर्फ पौधा नहीं है, बंद किस्मत के ताले खोलने की चाबी है। एक छोटा सा पौधा है जिसे हम कहते हैं अपामार्ग का पौधा। आम भाषा में हम इसे चिड़चिटा भी कहते हैं। यह पौधा बारिश के मौसम में सबसे ज्यादा उगता है। यह न सिर्फ एक औषधि है बल्कि तंत्र के हिसाब से भी बहुत लाभदायक है। लाल अपमार्ग की टहनी से दातुन करने से वाक सिद्धि प्राप्त होती है। वो जो मुख से कह देगा वो होकर रहेगा। रविवार को पुख्य नक्षत्र में इसका पौधा जड़ सहित लाकर रख लीजिए। इसकी जड़ मजबूत धागे से गर्भवती की कमर में बांध देने से इसके प्रभाव में सरलता